और इंतजार करना चाहिए। टुन्नी चिड़िया अपने भुट्टे को एक कूट से ढक देती है और खुद भी एक फटी चिट्टी पन्नी ओढ़ कर सिगरी सुलगाए हुए काफी देर तक ग्राहकों का आने का इंतजार करती है। मगर इतनी बारिश में आता भी कौन? शाम ढल गई है, लगता है अब कोई नहीं आएगा। अब मुझे घर चले जाना चाहिए। टुन्नी चिड़िया अपने सारे भुट्टे लेकर घर लौट आती है, जहाँ उसकी दोनों बेटियाँ अपनी माँ का इंतजार कर रही थी। माँ, बहुत जोरों से भूख लगी है। हम दोनों ने सुबह से कुछ नहीं खाया। मगर तुम लोग खाना क्यों नहीं खाए? कल रात का सारा बचा हुआ खाना खराब हो गया था माँ। बाहर कितनी अच्छी बारिश हो रही है, हमारे लिए कढ़ी चावल और पकौड़े बना दो ना माँ। टुनटुनी बेटी, आज एक भी भुट्टे नहीं बिके हैं, इसलिए एक भी पैसे की कमाई नहीं हुई है। आज के लिए गीले चावल खा लो बेटा। ऐसा कहते हुए गरीब और बेबस माँ की आंखों में आंसू आ जाते हैं। रो मत माँ, तुम गीले चावल बना दो, हम खा लेंगे। टुन्नी चिड़िया घर में रखे थोड़े से राशन से गीले चावल बनाकर अपनी बेटियों को खिला देती है। खाना खाकर सभी सो जाते हैं। अगले दिन टुन्नी चिड़िया भुट्टे बेचने जा रही होती है। टुनटुनी बेटी, मैं भुट्टे बेचने जा रही हूँ, तुम अपना और अपनी बहन का ख्याल रखना। ठीक है माँ, तुम जाओ। टुन्नी चिड़िया जैसे ही भुट्टे लेकर निकलती है तभी बारिश होने लगती है। माँ, बाहर बहुत तेज बारिश हो रही है, तुम कैसे भुट्टे बेचने जाओगी? आज रहने दो ना माँ। बेटा, माँ को जाने दो, वैसे भी हल्की बूंदा बारिश हो रही है, थोड़ी देर में छूट जाएगी। ये कहकर टुन्नी चिड़िया भुट्टे बेचने निकल जाती है। टुन्नी चिड़िया जल्दी से जाकर सड़क के किनारे बैठ जाती है और सिगरी सुलगाए हुए ग्राहकों का आने का इंतजार करती है। भुट्टा खा लो, गर्मा गर्म मसालेदार भुट्टा। बारिश के कारण ये सड़क पूरी तरह से खाली हो गई है। अगर ऐसा ही रहा तो कल की तरह आज भी मेरे भुट्टे नहीं बिकेंगे और मेरी दोनों बेटियों को भूखा रहना पड़ेगा। मुझे किसी भीड़ वाली जगह पे जाना पड़ेगा जहाँ मेरी भुट्टा बिक सके। टुन्नी चिड़िया सड़क के किनारे से उठकर बस स्टैंड वाली जगह पर आती है, जहाँ बहुत से लोग खड़े होते हैं। टुन्नी चिड़िया बस स्टैंड की खाली जगह पर बैठकर भुट्टा पकाने लगती है। तभी भुट्टे की सौंधी खुशबू से लोग खींचे चले आते हैं और भुट्टे खरीदते हैं। सुनो, मुझे एक भुट्टा देना। बस अभी देती हूँ साहब जी। टुन्नी चिड़िया जल्दी से भुट्टे को सेक कर उस पर नमक, नींबू और मसाले लगाकर खाने को देती है। अरे वाह, तुम्हारे ये भुट्टे बहुत स्वादिष्ट और चटपटे हैं। और फिर बारिश में भुट्टे खाने की बात ही निराली है। मुझे 4 भुट्टे पैक करके दे दो। ये लीजिए साहब जी भुट्टा। कुछ ही देर में टुन्नी चिड़िया के सारे भुट्टे बिक जाते हैं। आज तो थोड़ी ही देर में सारे भुट्टे बिक गए। आज मैं अपनी बेटियों के लिए घर जाकर कढ़ी चावल बनाऊंगी। भुट्टे बेचकर कमाए हुए पैसे से टुन्नी चिड़िया राशन लेकर घर आती है और अपनी बेटियों के लिए कढ़ी चावल बनाकर उन्हें खाने को देती है। अरे वाह माँ, आज तुमने खाने में कढ़ी चावल बनाया है। आज तो हम पेट भर के खाएंगे। कढ़ी चावल देखकर टुन्नी चिड़िया की बेटियाँ बहुत खुश होती है। फिर सभी खुशी खुशी रहने लगते हैं। अजी सुनते हो, घर में कुछ खाने के लिए नहीं है, बाजार से जाकर कुछ खाने के लिए ले आओ। पापा पापा, आज मेरे लिए चॉकलेट लेके आना। चुप करो चुप, हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं। अजी आपको जो भी लाना हो आप अपनी मर्जी से ले आना। टुनटुनी की बेटी टुन्नी चिड़िया ये सुनकर बहुत दुखी होती है। कालू कौवा मन ही मन सोचता है, मेरी बेटी को फल खाने का मन कर रहा है, लेकिन मैं क्या करूं, मेरे पास उतने पैसे तो नहीं हैं। कालू कौवा थैला लेकर बाजार के लिए निकल जाता है। रास्ते में उसे सोनू कबूतर मिलता है। अरे भाई, कहाँ जा रहे हो? इतने दिन बाद दिख रहे हो। भाई, मैं तो बाजार से सामान लेने जा रहा हूँ, तुम कहाँ जा रहे हो? अरे भाई, मैंने सुना है जंगल में कहीं चॉकलेट की बारिश हुई है, वही ढूंढ रहा हूँ। अरे वाह, मेरी बेटी भी चॉकलेट खाने की जिद कर रही थी। मुझे भी उसके लिए ढेर सारे चॉकलेट लेके जाने हैं। चलो वो जगह ढूंढते हैं जहाँ चॉकलेट की बारिश हुई है। दोनों मिलकर चॉकलेट वाली जगह चॉकलेट ढूंढने निकल जाते हैं। तभी बारिश होने लगती है। ऐसी बारिश में दोनों से उड़ना मुश्किल हो रहा था। अब क्या करें सोनू कबूतर, ऐसी बारिश में तो फल ढूंढ नहीं पाएंगे।
हाँ भाई, पहले बारिश को बंद होने दो, उसके बाद हम चॉकलेट ढूंढेंगे। हाँ हाँ सोनू, हम बारिश के बाद ही चॉकलेट ढूंढेंगे। ये बोलकर दोनों घर की तरफ लौटने लगते हैं। कालू कौवा बारिश से बचने के लिए पेड़ के नीचे उड़ रहा था। तभी उसे जमीन पर बहुत सारे चॉकलेट पड़े हुए दिखाई देते हैं। कालू इतने सारे चॉकलेट पड़े हुए देखकर बहुत खुश होता है। अरे वाह, भगवान ने मेरी विनती सुन ली, मेरी इच्छा पूरी कर दी। अब मैं ढेर सारे चॉकलेट घर ले जाऊंगा और अपने बेटी को खिलाऊंगा। दोनों मिलकर चॉकलेट को इकट्ठा करना शुरू कर देते हैं। कालू अपने थैलों में चॉकलेट डालता रहता है। तभी उसी समय चील वहाँ पहुँचता है। ए, रुको रुको, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? ये चॉकलेट नीचे पड़े हुए हैं, मैं इन्हें इकट्ठा करके घर ले जाऊंगा। मेरी बेटी ने बहुत दिन से चॉकलेट नहीं खाए हैं। तभी चील के मन में लालच आ जाता है। वो मन ही मन सोचने लगता है, मुझे कुछ तो करना पड़ेगा ताकि ये चॉकलेट मुझे मिल जाए, फिर मैं इन्हें बाजार में बेचकर खूब सारे पैसे कमाऊंगा। ए कौवे, तुमने यहाँ से चॉकलेट ले जाने का साहस कैसे कर लिया? अगर मैंने ये बात राजा को बता दी तो वो तुम्हें खूब दंड देंगे। चील की बात सुनकर कालू कौवा डर जाता है और कहता है, मुझसे गलती हो गई, मुझे नहीं पता था कि यहाँ से चॉकलेट ले जाना मना है। तुम राजा से जाकर कुछ मत कहना। हाँ हाँ ठीक है, मैं राजा से जाकर कुछ नहीं कहूँगा, लेकिन मेरी एक बात तुम्हें माननी पड़ेगी। हाँ हाँ बोलो, मुझे तुम्हारी कौन सी बात माननी पड़ेगी? तुम इस चॉकलेट को इस टोकरी में इकट्ठा कर दो। मैं इस चॉकलेट को राजा की बेटी राजकुमारी को दे आऊँगा। ठीक है, मैं ये काम कर देता हूँ। ये कहकर कालू कौवा सारे चॉकलेट टोकरी में इकट्ठा कर देता है। हा, मैं इस कालू को पागल बना दिया। अब मैं इस चॉकलेट को बाजार में बेचूंगा। जब कालू खाली हाथ घर पहुंचता है तो टुनटुनी उससे पूछती है, अरे क्या हुआ, आप तो खाली हाथ लौटे हो, आप कुछ लाए क्यों नहीं? तभी कालू कौवा टुनटुनी को सारी बात बताता है। अरे उस चील को तो मैं जानती हूँ, वो चील बहुत दुष्ट और झूठा है। आप यहीं रुको, मैं उस चील को मजा चखा कर आती हूँ। टुनटुनी चील के पास जाती है। तभी वो देखती है कि वो चील उन चॉकलेट को बाजार में बेच रहा था। चॉकलेट ले लो, चॉकलेट, रंग बिरंगे चॉकलेट, हर तरह के चॉकलेट। अरे सुनो भैया, मुझे 500 रुपए की चॉकलेट देना। क्या 500 रुपए की चॉकलेट? इतनी सारी चॉकलेट का तुम क्या करोगी? हाँ, मुझे 500 रुपए की ही चाहिए, तभी तो इतनी बड़ी थैली लाई हूँ। जल्दी से 500 रुपए की चॉकलेट पैक कर दो। ये सुनकर चील टुनटुनी को 500 रुपए की चॉकलेट दे देता है। लाओ, मुझे अब 500 रुपए दो।